हेलो एंड वेलकम दोस्तों। आज के इस वीडियो में बात करेंगे हम ग्रिलिंगटस सिरप के बारे में। जानेंगे इसका इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट रहते हैं, इसे यूज करने का तरीका क्या होता है और किस प्रकार से यह अपना काम करती है। तो संपूर्ण जानकारी ग्रिलिंगटस सिरप के बारे में जानने के लिए आप वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, ग्रिलिंगटस सिरप प्रेंको इंडिया फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड का यहाँ प्रोडक्ट है। ग्रिलिंगटस सिरप के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 5.0 mg की स्ट्रेंथ में, वहीं क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट 2.5 mg पर 5 ml, ग्वाइफेनेसिन 50 mg पर 5 ml, अमोनियम क्लोराइड 60 mg पर 5 ml की स्ट्रेंथ में होता है। इस प्रकार 5 ml ग्रिलिंगटस सिरप के अंदर ये कंटेंट इतनी मात्रा में अवेलेबल होते हैं। आइए दोस्तों, अब ग्रिलिंगटस सिरप का यूज जान लेते हैं। इस सिरप का इस्तेमाल आप खांसी में कर सकते हैं, यानी खांसी के विभिन्न लक्षणों में आप ग्रिलिंगटस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए कर सकते हैं। यदि नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम जमा हो गया हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यह बलगम को पतला करके उसे बाहर निकाल देता है। इसके साथ ही एलर्जी के अन्य लक्षण जैसे नाक बहना, आंखों से पानी निकलना, साथ ही गले में यदि जलन की समस्या हो तो उसमें भी आप ग्रिलिंगटस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए ग्रिलिंगटस सिरप बहुत ही असरदार दवा है। यह आसानी से कफ को बाहर निकाल के इसमें राहत पहुंचाता है। यूज के बाद तो दोस्तों ग्रिलिंगटस सिरप का डोज जान लेते हैं। एडल्ट के लिए ग्रिलिंगटस सिरप के डोज की बात करें तो आप इसका इस्तेमाल खाने के पहले और बाद में दोनों समय पर कर सकते हैं। 5 ml ग्रिलिंगटस सिरप आप दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। 5-5 ml ग्रिलिंगटस सिरप का सेवन आप दिन में 3 से लगाकर 4 बार तक कर सकते हैं। साथ ही डॉक्टर समस्या के आधार पर और पेशेंट की एज, वेट के आधार पर इसका डोज डिसाइड करके दे सकते हैं या इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं, पर यहाँ इसका सामान्य डोज है। यदि आप इसका सेवन करते हैं तो आप दिन में 3 से 4 बार इसका सेवन कर सकते हैं। डोज की बात दोस्तों जानते हैं कि यह किस प्रकार से काम करता है। दोस्तों, ग्रिलिंगटस सिरप के अंदर स्थित चारों जो ड्रग होते हैं वे अलग अलग प्रकार से अपना काम करते हैं। अमोनियम क्लोराइड और ग्वाइफेनेसिन की बात करें तो यह एक्सपेक्टोरेंट की तरह काम करते हैं, जो बलगम की चिपचिपाहट रहती है उसे समाप्त कर देते हैं, जिससे वह आसानी से बाहर निकल जाता है। वहीं क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट की बात करें तो यहाँ एक एंटी एलर्जिक ड्रग है, जो कि एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आंखों से पानी गिरना एवं छींके आना आदि की स्थिति में राहत पहुंचाता है। वहीं डेक्स्ट्रोमेथार्फेन की बात करें तो यह कफ सप्रेसेंट है, जो खांसी की समस्या को समाप्त करता है। इस प्रकार से ये सभी दवाइयाँ मिलकर अपना काम करती है और खांसी के साथ में इसके विभिन्न लक्षणों में राहत पहुंचाते हैं। दोस्तों, अब ग्रिलिंगटस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट जान लेते हैं। ये इसके सामान्य से साइड इफ़ेक्ट हैं जो केवल दवा लेने के समय पर रहते हैं। इसके सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली और उल्टी की समस्या हो सकती है, दस्त इससे लग सकते हैं, पेट खराब हो सकता है, नींद आने की इससे समस्या रह सकती है। साथ ही एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं, जिससे स्किन पर रेडनेस हो सकती है, रेसेस हो सकते हैं या फिर खुजली की इससे समस्या हो सकती है। इस प्रकार के यदि साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे तो आप इसे लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से मिलें। इस प्रकार दोस्तों, ये थी जानकारी खांसी के बहुत ही असरदार और लाभदायक सिरप ग्रिलिंगटस के बारे में। यदि आप इसका सेवन करते हैं तो आप उसमें डॉक्टर की सलाह जरूर लें। इसमें वीडियो में केवल जानकारी के लिए बताया गया है। वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद दोस्तों।